पराग किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ अदरक के हलवे की रेसिपी। अदरक का हलवा बहुत लोग पसंद भी करते हैं, बहुत लोग नहीं पसंद करते, लेकिन अगर आप इस तरह से बनाएंगे अदरक का हलवा तो जो लोग नहीं पसंद करते वो लोग भी अदरक का हलवा जरूर खाएंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने हलवा बनाने के लिए जो अदरक ली, 250 ग्राम मैंने अदरक ली है। इसको मैंने छील करके, धो करके और इसको फिर दोबारा मैंने पानी भिगो दिया था एक रात के लिए। उसके बाद दूसरे दिन मैंने इसको पीस लिया है। पीस करके मैंने ये अदरक को तैयार कर लिया हलवा बनाने के लिए। 200 ग्राम गुड़ लिया है, जिसको मैंने, नया गुड़ है ये, इसको मैंने छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है। इसमें मैंने आधा कप दूध लिया है, जो हम हलवा बनाने के टाइम पे प्रयोग करेंगे। फ्रेंड, इसमें मैंने एक बड़ा चम्मच मैंने घी लिया है, देसी घी। ये भी हलवे में हम लोग प्रयोग करेंगे। और ये मैंने 7 से 8 छोटी इलायची का पाउडर बना करके तैयार कर लिया है। फ्रेंड्स, मैंने हलवा बनाने के लिए पैन गैस पे रखा है जो गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे घी 1 चम्मच। इसमें डालेंगे अदरक, इसमें हम डाल देंगे आधा कप दूध। और फ्रेंड्स, इसको हिलाते हुए आप लगातार चलाते रहिए। गैस अपनी आप मीडियम फ्लेम पे रखिए। और ये जो अदरक मैंने ली थी, ये अदरक मैंने बिना रेशे वाली ली थी। आप बिना रेशे वाली अदरक का हलवा बनाइएगा, वो बहुत ही टेस्टी होता है और ये सर्दियों में बहुत ही फायदा करता है। इसे खाने के बाद आपका गले की खराश है या आपकी सर्दी है, खांसी है, वो सब चीज़ आपसे दूर रहेगी। और खाना खाने के बाद अगर आप 1 चम्मच खा लेंगे तो आपका मुंह भी मीठा हो जाएगा और आपकी ये प्रॉब्लम्स भी सर्दी की जो है वो दूर हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसको हमें एकदम ब्राउन भूनना है। इसको आप धीरे धीरे चलाते हुए भूनते रहिए। इसको एकदम हमें ब्राउन भून लेना है। फ्रेंड्स, अब हमारी अदरक बिल्कुल भून चुकी है। इसकी बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और ये देखिए एकदम भून करके ब्राउन कलर की हो गई है। अब हम इसमें ऐड करेंगे गुड़। जितना गुड़ हमने लिया था वो पूरा गुड़ हम इसमें डाल देंगे और इसको हम एकदम फ्लेम अपनी धीमी कर देंगे और इसको हम धीरे धीरे चलाते हुए गुड़ को इसी के साथ मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स, इसमें अब हम डालेंगे इलायची पाउडर जो मैंने तैयार करके रखा था। देखिए, दूध से और इलायची पाउडर डालने से ये होता है कि आपका अदरक की जो तीखापन होता है वो कम हो जाता है और ये खाने में और भी टेस्टी लगती है। और इलायची की खुशबू जो है उससे तो बहुत ही अच्छी होती है और उससे अदरक का हलवे में और अच्छा टेस्ट आने लगता है। देखिए, गुड़ धीरे धीरे इसमें पिघलना शुरू हो गया है। अब इसकी हम चाशनी बना लेंगे इसी के साथ में। देखिए, इसमें ना मैंने पानी डाला है, ना ही मैंने कोई और चीज़ डाली है। खाली गुड़ को इसके साथ ही हम पूरा मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स, देखिए गुड़ इसमें पूरा पिघलना शुरू हो गया है और अदरक के साथ मिक्स होना भी शुरू हो गया है। आपने हलवा बनाया ज़रूर होगा, लेकिन आप एक बार मेरी इस रेसिपी से हलवा बनाइएगा और एक बार टेस्ट करके बताइएगा और कमेंट जरूर करिएगा। फ्रेंड्स, गुड़ पूरा अदरक में मिक्स हो गया है। इसको हम इसी तरह से 5 से 10 मिनट पका लेंगे, जिसमें कि अदरक भी गुड़ के साथ पूरी मिक्स हो जाए और आपका ये 10 से 15 दिन तक हलवा बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं। फ्रेंड्स, आपका हलवा एकदम रेडी है सर्व करने के लिए या स्टोर करने के लिए। आपको इसी स्टेज पे अपना हलवा गैस से उतार लेना है। फ्रेंड्स, आपका हलवा एकदम रेडी हो गया है। अब इस पे हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। आप इसमें काजू, बादाम या चिरौंजी, किशमिश कुछ भी ऐड कर सकते हैं। ये बच्चों को भी बहुत पसंद आता है और ये सर्दियों में बहुत ही फायदेमंद है। आपकी खांसी, गले की खराश या आपको जुकाम हुआ है तो आप इसको खाने के बाद रात में खा लीजिए।
किसी भी चीज़ का गर्म पानी के साथ या दूध के साथ ले सकती हैं, और मॉर्निंग में नाश्ते के बाद आप ले सकती हैं। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा। जो भी मेरे चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए, जिससे कि आप तक मेरा नया वीडियो सबसे पहले पहुँचे। और फ्रेंड्स, मेरे इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। थैंक्स।